में अपना असर दिखाता है। लेवल 1 में लोगों को फ्लैश लाइट दिखती है जो इतनी तेज चमकती है कि 85 किलोमीटर दूर खड़ा इंसान भी टेम्पररी अंधा हो जाए। लेवल 2 में लाइट की स्पीड से एक हीट वेव आती है और 15 किलोमीटर तक के एरिया में लोगों को 3rd डिग्री बर्न देकर चली जाती है। लेवल 3 में आपको आसमान में एक आग का गोला यानी फायर बॉल दिखेगा। लेवल 4 में हवा में धमाका होगा और लेवल 5 में लेवल सबके निकलेंगे, लेकिन निकलेंगे उसके जो सबसे लास्ट तक खड़ा रहेगा, क्योंकि इसमें रेडिएशन फॉल आउट होगा यानी आसमान से रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स की बारिश, जिसकी चपेट में आने पर लोगों में रेडिएशन पॉइजनिंग हो जाएगी। इसीलिए दुआ करना कभी न्यूक्लियर वॉर ना हो।